आखिर बिना किसी आग के माइक्रोवेव में खाना गर्म कैसे होता है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। देखो, माइक्रोवेव के अंदर मैग्नेट्रॉन नाम का एक डिवाइस लगा रहता है जो माइक्रोवेव्स को जनरेट करता है और फिर इन माइक्रोवेव्स को कुकिंग चैम्बर में भेजा जाता है। इसका डिजाइन इन माइक्रोवेव्स को रिफ्लेक्ट करता है और खाने के आसपास घुमाता है। अब देखो, हमारे खाने में कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं और जब इन पर वेव्स पड़ती है तो ये इधर उधर घूमने लगते हैं, क्योंकि इनके एक एंड पर नेगेटिव टर्मिनल है और एक एंड पर पॉजिटिव टर्मिनल है, तो इसी कारण ये घूमते हैं और इनके घूमने से फ्रिक्शन पैदा होता है। फ्रिक्शन पैदा होता है तो खाने में हीट पैदा होती है और खाना गर्म हो जाता है।